आज हम पढ़ेंगे वाटरफॉल इन बिहार और उसका लोकेशन। बिहार में कौन कौन से वाटरफॉल है और कहाँ कहाँ है, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं हम काकोलोत वाटरफॉल कहाँ पे है, नवादा में पड़ता है। दूसरा का है करकट वाटरफॉल, ये भी कहाँ है, ये कैमूर में है। तीसरा है तेलहर वाटरफॉल, ये क्या है, ये कैमूर में है। उसके बाद चौथा देखते हैं, चौथा कौन सा है, मंझर कुंड एंड धुआ कुंड वाटरफॉल, ये कहाँ है, सासाराम रोहतास में पड़ता है, ठीक है। ये कौन कौन से हो गए, 4 वाटरफॉल है जो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, ठीक है। कौन कौन से, कोकुलत वाटरफॉल है, करकोट है, तेलहर है, मंझर कुंड है एंड धुआं कुंड वाटरफॉल है। जो पहला है नवादा, कैमूर और सासाराम।